कैसे है दोस्तों, आप देख सकते हो स्प्लेंडर मॉडिफाइड किए गए हैं इसको। तो इसका इंजन पूरा तरह से बनवा रहा है भाई, पूरा तरह से इसका जो किक सॉफ्ट है ना उसका वेल्डिंग करवा दिया था। किक सॉफ्ट को एकदम ज़्यादा तो इसको काटना पड़ा और पूरा तरह से फुल इंजन काम किए एक साथ, क्रेन ग्रेन पिस्टन उस्टन वाल्व पूरा तरह से। तो फिर कैसे तरह से वॉशिंग कर दे इसका इंजन को। मैं थोड़ा थोड़ा बनाया हूँ भाई, क्या कुछ दूसरे काम कर रहा था तो फिर शॉर्टकट में इस वीडियो में शॉर्टकट में पता चलेगा। और इंजन उतना ज़्यादा बना है वो पता नहीं चलेगा, ठीक है। तो मैं हूँ भाई, मैं थोड़ा बहुत बनाया हूँ, क्या दूसरे काम कर रहा था ना भाई तो थोड़ा बहुत बनाया हूँ मैं, ठीक है। तो फिर अपना भाई बैठा इंजन पिस्टन विस्टन निकाला था, इंजन धोएंगे, ठीक है। तो इसका पेकिंग साफ करने का कुछ बना रहे हैं। पिस्टन देख सकते हो मस्त ताबड़ तोड़ निकाल रहा है। उसके बाद भाई अपना पेंटो इसको भी पेट्रोल से धोएंगे और पूरा तरह से ट्रेम सामान इसका रखा है भाई पूरा तरह से। तो इतना अच्छा से नहीं बना इस वीडियो, थोड़ा बहुत बना है भाई। तो पेकिंग साफ़ करने का देख सकते हो, जो हॉर्न पट्टी है ना जो उसको ग्राइंडर से मस्त धार करके बना सकते हो। किसी भी पट्टी हो, पतला पट्टी जो भी है उसको मस्त पेकिंग साफ़ करने का बना सकते हो, ठीक है। तो अपना भाई इंजन को धो रहे देख सकते हो, गेयर उर सब दिखला रहा हूँ मैं, छोटा बड़ा गेयर। तो उतना ज़्यादा अच्छा से नहीं बना है भाई वीडियो, बिल्कुल शॉर्टकट में देख लो, ज़्यादा लंबी नहीं है वीडियो, ठीक है। तो फिर क्या क्या होता है वो देख लो, ठीक है। तो देख सकते हो भाई गियर है पूरा छोटा बड़ा गियर है, इसको निकाल दे नहीं एक एक करके पूरा जो है ना वो धोते हैं, ठीक है। तो इसका ऐसे घुमा घुमा के इसका गेयर चेक कर लेना क्या कटा है क्या है। वो कटता ना तो घिस जाता है, ठीक है, तो पता चल जाता है। तो इस इंजन में क्या क्या चेंज हुआ पता है भाई, किक सॉफ्ट हुआ, किक सॉफ्ट अभी दिखला रहा हूँ मैं, उसको ग्राइंडर से काटे हैं भाई, देख सकते हो। किक सॉफ्ट को पूरा वेल्डिंग करवा दिया था तो फिर किक सॉफ्ट लगेगा। और इसका जो है ना किक लगाने का घुटका बोलते हैं, किक घुटका, उसको भी लगाएंगे, पूरा सेट ही लगाएंगे किक को, ठीक है। तो देख सकते हो धो रहा है पूरा तरह धुल गया भाई, छोटा मोटा बचा है। इस 2 ट्रे है तो इसमें रखा था तो इसमें धोए। उसके बाद भाई देख सकते हो पानी देखेंगे, पानी देखने के भाई पूरा तरह से इसका इंजन को धोएंगे। तो इंजन कैसे तरह से धोएंगे भाई, पहले पैकिंग साफ़ करेंगे, पैकिंग साफ़ करने के बाद जो गंदा है ना उसको तरह से पूरा निकालेंगे तार से, खुपचे मतलब वही साफ़ करने से जो बनाया है उसके। तो पैकिंग कैसे साफ़ करते हैं, हल्का हल्का ठोकना भाई, एकदम ज़्यादा मत ठोकना, क्या है ना चेम्बर स्क्रैच आए के संभावना है तो फिर पैकिंग वुकिंग दिक्कत होता है, लीकेज। तो हल्का हल्का मारना भाई, ज़्यादा जोन से नहीं मारना, हल्का हल्का। ये पैकिंग थोड़ा हार्ड है तो जल्दी निकल रहा है। तो बाकी हेड और ब्लॉक तो आ गया, जो लेथ मशीन से क्रेंक भी आ गया, तो धो चुके हैं भाई, देख सकते हो। ब्लॉक में धोने से पहले बहुत ऑयल डालना ज़रूरी भाई, ऑयल डालना ज़रूरी, देख सकते हो कैसे तरह से क्लीन धोए भाई। बहुत साल पुरानी गाड़ी है तो भी कैसे तरह से साफ डीजल में धोगे ना भाई, इतना क्लीन धुलता है ना इंजन, तो इतना मस्त है। 2000 चलाने के बाद भी इसका ऑयल इतना फ्रेश निकलेंगे ना तो मज़ा आ जाएंगे, ऐसे तरह से काम होता है यहाँ। तो देख सकते हो भाई, जो है साफ बताता हूँ भाई, बोल बच्चन नहीं करता, समझ लो भाई। तो लाइक करना, फॉलो करना आपको अच्छा लगेगा। तो देख सकते हो हवा मार रहा है भाई ब्लोअर में हवा मार रहा है। उसके बाद देख सकते हो भाई बांधेंगे अपना भाई सामान उमान नाने, यार बाप रे इंजन बांध दिया भाई। तो मैं कुछ बाहर चला गया था गाड़ी चालू करने के लिए, गाड़ी चालू करने के लिए बाहर भी जाते हैं हम लोग, तो फिर इंजन है जो है ना भाई पूरा तरह से बंद आ गया यार, सॉरी यार ब्रो। तो देख सकते हो अपना भाई मन फिट कर रहा है सलेंसर को। सलेंसर फिट करने के बाद भाई गाड़ी चालू करेंगे और मस्त सावर तोड़ आवाज़ सुनना भाई, आवाज़ बहुत अच्छा है भाई। पुराना गाड़ी का आवाज़ इतना मस्त रहता है, बल्कि अभी का जो डीलक्स है स्प्लेंडर टाइमिंग चैन में इतना किट अच्छा नया भी डाल दोगे ना तो 6 महीने में साला आवाज़ जो है ना आ ही जाता है। तो फिर पुराना गाड़ी लो भाई, मजबूत गाड़ी और चलाओ बनवाओ का। इसका लगभग भाई 7000 खर्चा है, क्या क्लच पेट सब चीज़ ओरिजिनल डाला है इसमें, टाइमिंग चैन गेयर लीवर भी डाला है, देख सकते हो गेयर लीवर की सॉफ्ट भी डाला है, हर चीज़ सामान डाला है भाई, पिस्टन टाइमिंग चैन बहुत सामान लगा है इसमें। तो देख सकते हो पूरा तरह सामान भाई, गेयर लीवर रखा है, सेंटर हब सेंटर भी लगा है, क्लच पेट लगा है, समझ रहे भाई। तो मैग्नेट उगनेट में हाई सील लगाएंगे, ओरिंग लगाएंगे। तो अब वो ओरिंग में पेस्ट मत लगाना भाई, कभी भी अगर ले रहे हो तो पेस्ट मत लगाना, ठीक है।
तो देख सकते हो गाड़ी चालू हो गया भाई, बहुत ज़्यादा स्मूथ था भाई गाड़ी। तो इसमें पेट्रोल नहीं था तो भाई इसको बॉटल चढ़ाए थे, ठीक है, तो बॉटल चढ़ाए, इसमें पेट्रोल नहीं था। उसके बाद भाई गाड़ी तो चालू हो गया। उसके बाद भाई चला के देखेंगे, धोएंगे गाड़ी को, वॉशिंग करेंगे, पेट्रोल डालेंगे, उसके बाद चलाएँगे। तो